अस्सलाम वालेकुम तमाम दोस्तों का, उस्तादों का और भाइयों का। दोस्तों, मैं आपका भाई शहजाद शाहदरा से, लाहौर से। दोस्तों, काफ़ी दोस्तों के मैसेजेस और कॉलें आई हैं कि कबूतर ब्रीडिंग कर रहे हैं, कुछ सुस्त हैं, कोई बीमार हैं, कुछ फूले हुए हैं, किसी में कोई वायरस आया हुआ है, कोई मादियाँ अंडों से बंद हो रही हैं या अंडे कच्चे उतार रही हैं, कुछ सूख रहे हैं कबूतर। तो दोस्तों, आज आपके लिए लेके आए हैं एंड्रोसोल एस है, इंट्रा काल फ्लोर है और लिप्टोसेफेल है। ये तीनों चीज़ें ब्रीडिंग सीज़न में और बीमारी में काम आ रही हैं। अंडों से बंद मादियों के लिए भी ये यूज़ हो रही हैं, जो बहुत बड़ा मसला है। और दोस्तों, जिस दोस्त को भाई को चाहिए हो लूज़ पैकिंग में 100 ml की पैकिंग में थोड़ी चाहिए हो, वो भी मिलेगी। ये तीनों चीज़ों का सेट मिलेगा 1800 रुपये में। ठीक है दोस्तों, 600 रुपये की 100 ml मिलेगी। तीनों चीज़ें 1800 रुपये में सेट मिलेगा। कार्गो ऑल पाकिस्तान है। और दोस्तों, नंबर नोट करें 0332 4665900। यही व्हाट्सअप नंबर है और यही हमारा रब्ता नंबर है। जो दोस्त आके लेना चाहते हैं वो लोकेशन हमारी कबूतर मार्केट, शाहदरा चौक, लाहौर, ठीक है, नज़द HBL बैंक, आके खुद भी ले सकते हैं।